जय हिंद। स्वागत है आप सभी का। देखिए सीआईएसएफ में जो आपकी एचसीएम 2019 की भर्ती है, तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि जो आपका सीबीटी एग्ज़ाम का रिजल्ट है वो आपका ऑफिशियली आउट हो चुका है। और अब यहाँ पर जो आपकी नेक्स्ट प्रोसेस है वो है आपका स्किल टेस्ट, जिसको हम टाइपिंग टेस्ट भी बोल सकते हैं। तो ये जो आपका एचसीएम 2019 के भर्ती का टाइपिंग टेस्ट है वो आपका शेड्यूल ऑफिशियली आउट हो चुका है 4 नवंबर 2023 को। जो यहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट है वो कंडक्ट किया जाएगा। अब यहाँ पर आपके एडमिट कार्ड के बारे में अगर बात करें तो देखिए जो आपके एडमिट कार्ड हैं वो आपके 27 अक्टूबर इस डेट तक या फिर इस डेट से पहले आउट हो जाएंगे। और जैसे ही एडमिट कार्ड आउट होते हैं तो उसकी जो कंप्लीट जानकारी है वो भी आपको हम प्रोवाइड करा देंगे। अगर बात करें टाइपिंग टेस्ट में कितने बच्चे अपीयर होने वाले हैं, तो यहाँ पर देखिए ये आपका ऑफिशियल जो डाटा है रिजल्ट का वो सीआईएसएफ ने आउट किया है। यहाँ पर जो भी आपकी कैटेगरी है मेल फीमेल या फिर जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं वो सभी अपनी कैटेगरी में वैकेंसी के अकॉर्डिंग कितने बच्चे स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई हुए हैं, कितना कंपटीशन है वो चेक कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर जो जनरल कैटेगरी है इसमें मेल जो कैंडिडेट हैं वो टोटल हैं 2045, यानी कि ये आपके इतने बच्चे हैं जो आपके टाइपिंग टेस्ट में शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। वही फीमेल जनरल में 257 हैं। इसके बाद यहाँ पर जो ओबीसी कैटेगरी है इसमें अगर हम बात करें टोटल कितने बच्चे हैं, मेल 1951 हैं, फीमेल 143 हैं। तो यहाँ पर एससी एसटी या फिर जो आपके एक्स सर्विसमैन हैं वो कंप्लीट जो अपना डाटा है वो चेक कर सकते हैं। और उसके बाद देखिएगा वैसे तो यहाँ पर टोटल 429 वैकेंसी हैं, लेकिन अब इनमें से आपको ये देखना है कि आपकी कैटेगरी कौन सी है, मेल फीमेल डिपार्टमेंटल इसमें कितनी वैकेंसी हैं। उसके अकॉर्डिंग आप ये चेक कर पाएंगे कि आपका अब कितना कंपटीशन बचा है एक सीट पर आपके फाइनल सिलेक्शन के लिए। तो ये थी जानकारी, उम्मीद कि आपको अच्छी लगी होगी। जैसे ही कोई और नई अपडेट आएगी तो आपको बता देंगे। आगे के लिए जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।